औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द एक्सप्लेनेशन ऑफ द सेकंड स्टैंजा ऑफ दिस ग्रेट पोएम द मास्क ऑफ कॉर्डोवा। डियर स्टूडेंट्स, ऑल्दो द सेकंड बंद द सेकंड स्टैंजा ऑफ दिस पोएम इज आल्सो ए पार्ट ऑफ द प्रोलॉग टू द मेन पोएम, yet it provides an opening to the main theme, gateway to the main theme, the main message of the poem. After asserting that this physical world, its achievements, attractions and wonders, marvels are all mortal and transitory, the power of death overpowers everything of this material world, Iqbal turns to the second point of the poem, that there is something that is immortal in this world, and that is ishq e khuda, true love of God. If a man achieves this status of devotion, dedication and love, all his actions and deeds will be immortalized. Death and destruction of time will be meaningless before this dedicated spiritual love of God indeed. My dear students, the gist of this second stanza is that Iqbal focuses on the one quality that transcends time and space and is as such indestructible, that is, it cannot be destroyed at all by the havocs of time and space. True spiritual love, that is ishq, ishq-e-khuda, ishq-e-haqiqi, not the worldly love, that is in masjid-e-kartaba. Iqbal says that the material world is not everlasting, it is transitory, and with it all the wonders of art and architecture, historical buildings, achievements and ancient monuments are heading towards ruin and destruction, annihilation, death. But such constructions are an exception that are touched by the messianic hand of a man of God, Hazrat Yusuf Masih Alaihi Salam jaise haath, nek haath, good hands, and a devoted believer, and shine with the radiance of his love. In his view, the mask of Cordoba, in the totality of its appearance and effectiveness, is a material manifestation of the Mumin, Mard-e-Khuda, Mard-e-Haq, that is, a man who truly loves God. Dear students, in its beauty and elegance, height and width, gracefulness and solidity, fineness and strength, it is his exact replica, that the mosque is the exact replica of Mard-e-Mumin. Uski akasi karti hai zaat ki, apni beauty mein, apni elegance mein, fineness mein, strength mein, force mein, grace mein, it is exact photocopy of Mard-e-Mumin. Rather, it reflects all the personal qualities of a Mard-e-Mumin. It is imprinted on the building, the monument, all the qualities of character of Mard-e-Mumin. Its imposing pillars remind Iqbal of the oases of Arabia, and in its balconies and latticed windows he sees the gleams of heavenly effulgence. He regards its towering minarets to be the descending points of divine mercy and the halting places of the angels. Overcome with the emotion of dedication, emotion of the love for God, he cries out, "The Muslim is imperishable, he shall not die, because he is the bearer of the message of Abraham and Moses and of all the divine apostles." Dear students, from the ruins of destruction and death everywhere found in the world, rather, he discovers that the fate of this world is annihilation, death and destruction, silsilae rozo shab. But he finds something that is immortal, that is imperishable, that will not be destroyed or ruined by the havocs of time and space. It will not be affected by death even
एट ऑल। बेटे अगले स्टैंजे का आगाज करते हुए इकबाल जो हैं, दुनिया की तबाही और बर्बादी जिसकी किस्मत में लिखा है तबाह होना बर्बाद होना, कि ये दुनिया जो है इसका आगाज भी मौत है अंजाम भी मौत है, लेकिन इस ऐसी दुनिया में जो तबाही और बर्बादी की दुनिया है जहाँ कुछ बाकी नहीं बचेगा, नथिंग विल बी लेफ्ट अलाइव, वहाँ जो है वो इकबाल को जो है एक चीज़ जो दवाम बख्शती है हर चीज़ को, वो यकदम इकबाल तलाश करते हैं, और वो क्या है? इश्क़ खुदा, इश्क़ हकीकी। वो कहते हैं कि इश्क़ हकीकी के सामने मौत भी बेबस है, इसे मौत नहीं आती है, ये एक एवरलास्टिंग स्ट्रीम ऑफ लाइफ है जो आगे ही आगे बढ़ती चली जाएगी, इसकी कोई हद नहीं है। ये कहाँ से शुरू हुई, कहाँ जाकर रुकेगी ये इश्क़ खुदा की स्ट्रीम, इसका किसी को कुछ पता नहीं है सिवाय क्रिएटर के, और या वो उन दिलों में डाल देता है ये भेद जिनको वो पसंद कर लेता है। तो बेटे आगाज़ करते हैं इस स्टैंजे की एक्सप्लेनेशन का। है मगर इस नक्श में रंगे सबाते दवाम, जिसको किया हो किसी मर्दे खुदा ने तमाम। देखें ये बड़ा आसान शेर कहा जा सकता है। इकबाल इज़ नॉट टर्निंग फ्रॉम द डेस्पेरिंग होपलेस सिचुएशन ऑफ द डिस्ट्रक्शन एंड रून ऑफ द वर्ल्ड ऑल अराउंड अस, ए पिक्चर दैट इज़ ग्लूमी सोरोफुल, ही सडनली कम्स टू ए वेरी होपफुल, ए वेरी ए सीन दैट इज़ ऑल एम्ब्रेसिंग। He paints a picture of the world now that is full of, that is embedded, that is overwhelmed by the love of God. है मगर इस नक्श में, ये जो नक्शा तबाही और बर्बादी का है दुनिया, रंगे सबाते दवाम, एक ऐसा रंग है जिसको मौत नहीं आएगी, that will be everlasting, और वो क्या है? जिसको किया हो किसी मर्दे को दाने तमाम। All monuments, all buildings, all achievements, जितनी भी ग्रैंडियर्स इंसान ने जो भी हासिल किया है, जो भी उसके कारनामे हैं इमारतों की शक्ल में या किसी और शक्ल में, मोनूमेंट्स की शक्ल में, वो सब मिट जाएंगे, लेकिन एक चीज़ को जो है वो दमाम है, उसे मौत नहीं आएगी, और वो क्या है? कोई ऐसी मोनूमेंट, कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसा काबा, कोई ऐसा मक्का, कोई ऐसा मदीना जिसे मर्दे खुदा ने जो है अपने हाथों से तमीर किया हो, जिसको किया हो किसी मर्दे खुदा ने तमाम, किसी मर्दे खुदा ने जिसे अपने हाथों से मोहब्बत से, और वो मोहब्बत कौन सी? खुदा की मोहब्बत के साथ तमीर किया हो। इकबाल स्टार्ट्स द सेकंड स्टैंजा बाय लिंकिंग द फर्स्ट कॉपलेट ऑफ द सेकंड स्टैंजा टू द प्रीवियस स्टैंजा। इकबाल सेज दैट ऑल मैनिफेस्टेशंस ऑफ दिस मटेरियल वर्ल्ड आर ट्रांजिटरी एंड आर वल्नरेबल टू रून एंड डिस्ट्रक्शन अनिहिलेशन, yet there is something amazing that monuments and manifestation built with love and devotion by a man of God, that is Marde Khuda, are everlasting and immortal. They will not face ruin and destruction of time as they are the product of true love of God. Here Iqbal refers to the building, very sorry, I have lost the line. My anak has dropped down. They will not face ruin and destruction of time as they are the product of true love of God. Here Iqbal refers to the building of the physical structure of the Mosque of Cordoba by Abdul Rahman first, who is called Al-Dakhil. कि वो वहाँ भाई महाजर के तौर पर आए थे ना, तो इसलिए उनको अल-दाखिल का खिताब। द मॉस्क ऑफ कॉर्डोबा इन द टोटैलिटी ऑफ इट्स अपीयरेंस एंड इफेक्टिवनेस इज अ मटेरियल मैनिफेस्टेशन ऑफ द मोमन, दैट इज टू से डियर स्टूडेंट्स, श्योरली दिस पोएम इज ए मास्टरपीस ऑफ पोएटिक इंस्पिरेशन एंड आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन, फॉर ब्यूटी ऑफ डिक्शन एंड रिचनेस ऑफ इमोशन इट इज अनपैरेलल्ड, unsurpassed. In it, Iqbal says that the material world is not everlasting. It is transitory, and with it, all the wonders of art and science, art and architecture, historical buildings and ancient monuments are heading towards ruin and destruction. But such constructions, such monuments, such buildings are not an exception
are an exception that are touched by the mesenic, passionate, loving hands of a man of God and a devoted believer, and will shine forever, forever with the radiance of His love. That is the divinity, the divine love. Couplet 10. मर्दे खुदा का अमल इश्क से साहब फरोग, इश्क है असले हयात, मौत है उस पर हराम. वेरी सिंपल, आसान है. मर्दे खुदा का अमल, एनी एक्शन, एनी डीड, एनी वर्क डन बाई मर्दे खुदा इश्क से साहब फरोग डिराइव्स इट्स इम्पीटस फ्रॉम द लव ऑफ गॉड. देयरफॉर इश्क है असले हयात. Ishq is the real secret, the real essence of life. Mauth hai us par haram, therefore it cannot die. The work, the deed, the amal of Mard-e-Khuda will be everlasting, as it is colored with Ishq-e-Khuda, and Ishq-e-Khuda is immortal. Therefore the works of Mard-e-Khuda are also immortal. After establishing his point that the works of men of God are immortal, as true love of God never dies, Iqbal now states the ingredients and features of this ishq that make a man's doings and achievements immortal in this transitory world. Duniya usi tarah besabat hai, mit jane wali hai, adam ki taraf gamzan hai, lekin ek cheez yahan khadi hai maut ke samne, तबाही के सामने, बर्बादी के सामने, और वो क्या है? इश्क खुदा. द मटेरियल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कॉर्डोबा मॉस्क विच सो पावरफुली मूव्ड द पोएट जनरेट्स द प्राइमरी इम्पीटस फॉर हिज लिरिकल सर्च. इकबाल्स थीमेटिक प्री ऑक्यूपेशन इन द पोएम सीम टू सर्कमवेंट द कॉम्पोजिट विजुअल इम्पेरेटिव्स दैट हैव फॉर्म्ड द सीक्वेंशियल फॉर्मेशन of this edifice as a cultural and architectural entity. The Cordoba Mosque becomes a material conduit for evolving the creative surge of the generic figure of Iqbal's Mard-e-Mumin or Mard-e-Khuda, the exemplary man of God, whose dynamic love, ishq, drawn from the kernel of majestic Islamic conduct, has made this expression possible. The passionate, active spirit of the Mard-e-Mumin, Mard-e-Khuda, rather robs over the ornate stones of this sacred monument. And you may quote that this is exactly the Quranic version Iqbal has elaborated here. Quran Pak mein kai jagahon par kai maqamat Allah jo hai wo tashreeh karte hue Mard-e-Mumin ki फरमाते हैं कि जब मैं अपने किसी बंदे को पसंद कर लेता हूँ, उसका तर्जमा और मफहूम सिर्फ, तो फिर मैं उसके हाथ बन जाता हूँ, उसकी ज़बान बन जाता हूँ. जब मैं किसी को पसंद कर लेता हूँ, उसके अमाल मुझे अच्छे लगने लगते हैं, उसकी मोहब्बत मुझे अट्रैक्ट करने लगती है, तो फिर मैं उसकी ज़बान बन जाता हूँ, उसके हाथ बन जाता हूँ. मतलब उसके जिस्म पर मेरा कब्ज़ा हो जाता है, मेरी मोहब्बत का कब्ज़ा हो जाता है. फिर वो जो कुछ करता है वो खुद नहीं करता, गोया वो मेरी मोहब्बत का जज्बा है, इश्क है जो उससे वो काम करवा रहा होता है. तो ये अहदीस मुबारका से भी ये बात साबित है कि मर्द-ए-मोमिन जो है उसके तमाम अमाल जो हैं, दे आर मोटिवेटेड बाई इश्क हकीकी, इश्क खुदा, एंड अल्लाह इज़ इंडीड डूइंग all the doings done by that man of God. So in the next couplet, in the next verse of this second stanza, Iqbal continues elaborating what Ishq-e-Khuda is. Tundo subuk sir hai garche zamane ki raw, ishq khud ek sail hai, sail ko leta hai tham. Ravani dekhen alfaz ki डिक्शन कितना खूबसूरत है. तुम दो सुबक सीर है गरचे ज़माने की रो, आल दो
द फ्लड ऑफ जमाने की रो ऑफ टाइम एंड स्पेस इज वेरी फास्ट डिवास्टेटिंग दैट इज डिस्टर्बिंग दैट इज फोर्सफुल हैज गॉट अ वेरी वेरी ग्रेट फोर्स एंड इट कैन जस्ट फ्लो एवरीथिंग दैट कम्स इट्स वे. तो ये हर चीज़ को सर्प करता हुआ गुजरता चला जाता है. ये तुंदो शुभ कसीर है, बहुत फियर्स है ये ज़माने की जो रो है. लेकिन इश्क खुद एक सैल है, सैल को लेता है थाम. इश्क बजाते खुद एक स्टॉर्म है, फ्लड है. तो इसका मुकाबला एक मुखालफ सैलाब का इश्क की जो सैल है वही करती है. मतलब एक स्टॉर्म ही स्टॉर्म के सामने खड़ा हो सकता है, एक फ्लड ही फ्लड के सामने खड़ा हो सकता है. और इश्क में वो कुव्वत है, इश्क में वो ताकत है कि इस तबाही और बर्बादी के तूफान के सामने जो है वो बांध बांध सके, खड़ा हो सके. ऑल्दो द फ्लो ऑफ टाइम इज़ वेरी स्पीडी एंड रैविशिंग डिवास्टेटिंग येट ट्रू लव ऑफ गॉड हैज़ गॉट द पावर टू फेस एंड कन्फ्रंट द हैवक्स ऑफ दिस फ्लड ऑफ टाइम. मफहूम तो यहाँ क्लियर हो गया है. इवन दिस रूनियस फ्लड ऑफ टाइम एंड डिस्ट्रक्शन कैन नॉट डिस्ट्रॉय ट्रू लव ऑफ गॉड एंड द मोनूमेंट्स बिल्ट स्टीप्ड इन दिस लव. इट इज़ बिकॉज द ट्रू लव ऑफ गॉड इन इट सेल्फ इज़ द ग्रेटेस्ट फ्लड दैट जस्ट मैनिफेस्ट इट्स ओवरवेलमिंग पावर ऑफ सबमर्जिंग द फ्लड ऑफ टाइम एंड रून. ये बल्कि ज़माना जो है वो इश्क के सैलाब में गुम हो जाता है, डूब जाता है. इट इज़ द पावर ऑफ द ट्रू लव ऑफ गॉड दैट इट एब्जॉर्ब्स द हैवक्स ऑफ टाइम एंड रून. दो द गश ऑफ द टाइम इज इंटेंस एंड फास्ट येट लव इट सेल्फ इज ए टेम्पेस्ट दैट रेस्ट्रेन्स अदर टेम्पेस्ट लाइक इट. इकबाल कॉन्टिन्यूज हिज पॉइंट. इश्क की तकवीम में असरे रवां के सिवा और ज़माने भी हैं जिनका नहीं कोई नाम. तो इश्क के इस सैलाब में बहुत सी दौर जो हैं वो बह गए हैं. ज़माना अज़ल से ज़माना अब तक ये इश्क का जो स्टॉर्म है, फ्लड है, ये रुकने वाला नहीं है. और ज़माने भी हैं जिनका नहीं कोई नाम. तो इश्क जो है वो अपनी ग्रोथ में, ग्रेजुअल फ्लडिंग में, इसने बहुत से ज़माने डबो दिए हैं, बहुत से लोग इसकी रो में बह गए हैं. तो ये टाइमलेस है, एजलेस है, रीजनलेस है. इसकी कोई ज्योग्राफिकल बाउंड्री नहीं है इश्क की. इट इज़ इमेंस, जाइगेंटिक इन इट्स स्कोप एंड इट्स स्ट्रेंथ. ट्रू लव ऑफ गॉड ट्रांसेंड्स ऑल एजेस. इट इज़ लिमिटलेस एंड हैज़ गॉट नो बाउंड्रीज ऑफ टाइम एंड स्पेस. देखें ये बड़ी खूबसूरत ज़बरदस्त बात है कि ये जो तूफ़ान ज़िंदगी है, जिसे इकबाल जो है वो कहते हैं कि बेसबाती का तूफ़ान है, डिस्ट्रक्शन का तूफ़ान है, इसकी एक हद है. क्या हद है? ये अगली दुनिया तक ये मौत नहीं जा सकती. क्यों? वहाँ एवरलास्टिंग लाइफ शुरू हो जाएगी आफ्टर द डे ऑफ जजमेंट. तो गोया ये जो तबाही और बर्बादी का सैलाब है दुनिया में, फेट ऑफ द वर्ल्ड इज़ टू गो टू डेथ. बट डेथ हैज़ गॉट एन एंडिंग एंड इश्क खुदा हैज़ गॉट नो एंडिंग. दिस इज़ व्हाट द सुप्रीमेसी ऑफ लव ऑफ गॉड इज़. ये है इश्क की इंतहा कि इश्क को मौत नहीं आएगी. इट इज़ एवर लास्टिंग. इट इज़ एग्जिस्टिंग इन द यूनिवर्स फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग एंड इट विल लास्ट टिल द वेरी एंड ऑफ द यूनिवर्स. देर आर नो बाउंड्रीज, नो लिमिट्स. मौत की एक लिमिट है बेटे, जब क़यामत तक सिर्फ मौत है. क़यामत के बाद की जो ज़िंदगी है वो एवर लास्टिंग है. देर इज़ नो साइन ऑफ डेथ इन दैट लाइफ. नो वन कैन मेजर द लिमिट्स ऑफ दिस डीप स्पिरिचुअल लव ऑफ गॉड एज इट सरपासेज ऑल कन्फाइंस ऑफ टाइम एंड एज. दिस लव ऑफ गॉड हैज़ शोन थ्रू ऑल एजेज ऑफ ह्यूमन हिस्ट्री. इट वॉज देयर बिफोर द क्रिएशन ऑफ दिस वर्ल्ड एंड इट विल रिमेन फॉर एवर. वो अल्लाह तबरक व तआला जो है कुरान पाक में और बाइबल में भी हवाला मिलता है कि मैंने इंसान को अपने हाथ से बनाया. तो इस कायनात को बनाने से भी बहुत पहले, बहुत पहले उलमा इकराम इसकी बड़ी खूबसूरत तशरीह करते हैं. अहदीस मुबारका में भी ये नुक्ता हमें मिलता है कि
इस कायनात को बनाने से पता नहीं कितने करोड़ सदियां पहले जो है अल्लाह के दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जो थी मौजूद थी। तो वो जो इश्क है वो कुछ और तरह का इश्क है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस को तमाम चीज़ों से पहले तख्लीक किया गया, कायनात की तख्लीक से भी बहुत पहले, बहुत पहले। तो इसके सबूत जो है कुरान पाक से मिलते हैं बहुत सी जगहों पर। मैं चूंकि एक अनपढ़ आदमी हूँ, इतना बड़ा आलम नहीं हूँ, तो मैंने सुन रखा है, पढ़ रखा है थोड़ा बहुत। तो अल्लाह ने मोहब्बत से सरशार होकर जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तख्लीक किया, इसमें कोई शक नहीं। ही इज़ द ग्रेटेस्ट क्रिएटर और उसे भी मोहब्बत होती है। तो सबसे पहले इंसान जिनसे मोहब्बत अल्लाह की तरफ से की गई वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन की मोहब्बत थी। तो यहाँ बेटे जो है वो इश्क की तकवीम में असर रवा के सवा और ज़माने भी हैं जिनका नहीं कोई नाम, बहुत से मफाहिम पोशीदा हैं और ज़माने भी हैं, यानी बिफोर द बिगनिंग ऑफ दिस यूनिवर्स इवन दैट लव एग्जिस्टेड इन शेप ऑफ लव ऑफ गॉड। दिस वर्स ऑफ इकबाल इज़ वेरी फेमस, इश्क दमे जबरील, इश्क दिले मुस्तफ़ा, इश्क खुदा का रसूल, इश्क खुदा का कलाम। देखे एक्सटेसी, दिस इज एक्सटेसी ऑफ लव, एक्सटेसी ऑफ द स्पिरिचुअल लव दैट हैज़ ओवरपावर्ड, ओवरवेलम्ड द पोइट। शायर जो है वो डूब गया है, अब इश्क में खुद उतर गया है, इस समंदर में वो तजन है। तो ये शेर जो है वो किसी आम आदमी, आम शायर के बात से बाहर हैं। ये कब आते हैं? जब आमद हो रही हो, कोई दिल में डाल रहा हो, देयर इज समथिंग दैट इज इंस्टिलिंग दीज थॉट्स इनटू द हार्ट ऑफ द पोएट एंड ही इज जस्ट राइटिंग देम आउट। तो कोई है, कोई हस्ती है जो दिल में डाल रही है। इश्क दमे जबरील, इसका सांस जबरील का इश्क के दम से कायम। इश्क दिले मुस्तफ़ा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा जिस्मे मुबारक, पूरा दिल, पूरी हस्ती इश्क का एक चलता फिरता नमूना, इश्क हकीकी का। इश्क खुदा का रसूल, इश्क खुदा का कलाम। एक शख्सियत जिसका जिक्र किया वो कलाम इलाही का पैगंबर, दूसरा आला तरीन हस्ती कायनात की वो खुदा का आखिरी नबी। तो इश्क कहाँ से शुरू हुआ? अज़ल से भी बहुत पहले, और अब इश्क का इंतहा देखें कि अल्लाह ने अपने सारे कलाम जो थे उनका टोटल सम, उनकी पूरे पैगाम मोहब्बत की जो एक कल्मिनेशन थी वो कुरान की शक्ल में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की सांसों में डाल दी कि जाओ मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मेरा पैगाम मोहब्बत जो है वो पहुँचाओ। और ये पैगाम मोहब्बत कुरान की शक्ल में आखिरी अहकामात अलहिया की शक्ल में इंसानियत तक पहुँचा। तो इश्क ने ही गोया जिब्राईल में क्या दम था कि वो खुद से कोई बात कर सकते हैं। जिब्राईल तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर मुबारक पर तशरीफ़ लाते थे तो इजाज़त लेकर अंदर दाखिल होते थे कि या नबी, मुझे इजाज़त है कि मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हो जाऊँ? कहाँ मुकाम मुस्तफ़ा और कहाँ जिब्रील, एक फ़रिश्ता। तो ये इश्क का मकाम बहुत बुलंद बाला, इंसानी अकल से मावरा। लेकिन इकबाल जो है वो हमें इस राज से पर्दा उठाते हुए हमें कुछ ये राज ज़िंदगी जो है वो बताना चाह रहे हैं कि भई ये इश्क हकीकी जो है इसका मकाम देखें कितना बुलंद है, कि इश्क का इजहार भी किधर से हो रहा है। गॉड इज़ एक्सप्रेसिंग हिज लव फॉर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थ्रू द सैक्रेड एंजल जैब्रियल, थ्रू द मैसेज ऑफ कुरान। कुरान क्या है? इश्क मुस्तफ़ा का इजहार। अल्लाह ने कलाम किया अपने नबी से, अपने आखिरी नबी से, कुरान की सूरत में। कुरान सारे का सारा पढ़िए,
उसका टोटल मैसेज जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है। बार बार जगह जगह जो है वो अतीउल्लाह व अतीउर रसूल हुक्म देता है, रब कहीं छुपा कर नहीं बात करता, हुक्म देता है कि भाई अगर तुमने मेरी इताअत करनी है तो पहले मेरे रसूल की इताअत करना सीखो, अगर तुमने मेरे रसूल की इत्तबा ना की तो इसका मतलब है तुम मेरी इत्तबा भी नहीं कर रहे हो, अगर तुमने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नफ़ी की तो गोया तुमने मेरी नफ़ी कर दी। कुरान पाक की बेशुमार आयात इसकी तशरीह कर रही हैं। हर सूरत हर आयत में अल्लाह जो है बार बार रिपीटेडली हमें वार्न करता नज़र आता है कि इश्क मुस्तफ़ा ही असल में इश्क खुदा की सीढ़ी है, पहले अपने दिल में इश्क मुस्तफ़ा पैदा करो फिर तुम्हें इश्क इलाही की जो है रास्ता तुम्हें दिखाऊंगा। ओके, उम्मीद है कुछ आइडिया क्लियर हुआ होगा। लव ऑफ गॉड परमिएट्स एवरीथिंग ऑफ दिस यूनिवर्स। लव इज़ द मेन स्टे ऑफ जबरियल, लव इज़ द हार्ट ऑफ मुस्तफ़ा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। दस लव इज़ द मैसेंजर ऑफ गॉड एंड लव इज़ द मैसेज ऑफ गॉड इटसेल्फ। तो एक दो इशार का हवाला यहाँ मैंने ढूंढ डांड के रखा है। अब उर्दू लैंग्वेज में, तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। इकबाल ही के इशार, नो अदर पोइट कैन एक्सप्लेन द पैशन द डिवोशन ऑफ इकबाल, वी कैन नॉट। वे बहुत से इशार हैं, आप अंग्रेज़ी पोइट्री को छेड़ कर देखेंगे आपको बहुत कुछ मिलेगा, उर्दू पोइट्री भरी पड़ी है, लेकिन आप इकबाल की तशरीह इकबाल ही के लफ्ज़ों में कर सकते हैं। देर इज़ ए काइंड ऑफ सबलिमिटी, काइंड ऑफ ग्रैंडियर दैट कैन नॉट बी एक्सप्रेस्ड बाई एनी वन एल्स बट इकबाल हिमसेल्फ। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। ये जन्नत मुबारक रहे जाहदों को कि मैं तेरा सामना चाहता हूँ, भरी बज में राज की बात कह दी, बड़ा बेअदब हूँ सजा चाहता हूँ। सिर्फ इकबाल ही कह सकते हैं, सिर्फ इकबाल ही कह सकते हैं। शिकवा पढ़कर देखिए, जवाब शिकवा पढ़कर देखिए, आपको पता चलेगा कि शायर जो है बराह रास्त हम कलाम है अल्लाह से। शिकवा में ज़रा गौर कीजिएगा, उसकी ओपनिंग स्टैंजा ज़रा शिकवा का मौका मिले तो बैठकर पढ़िएगा, आपको ये नज़म जो है ना मस्जिद कुर्तबा समझने में बड़ी मदद मिलेगी। क्यों ज़ियाकार बनूँ सूद फरामोश रहूँ, फ़िक्र फरदा न करूँ महव गमे दोष रहूँ, हमनवा मैं भी कोई गुल हो के खामोश रहूँ, जुर्रता मोज मेरी ताबे सुकन है मुझको, शिकवा अल्लाह से खाकम बदहान है मुझको। और फिर आगे जो डिटेल है वो लातदाद इश्क की कलाबाजियाँ जिन्हें कहते हैं वो आपको मंजरकशी करती हुई इकबाल के लफ्ज़ों में आपको नज़र आएगी। माई डियर स्टूडेंट्स, ओवरवेलम्ड बाई द पैशन इकबाल हैज स्टेटेड हियर इन शेप ऑफ लव ऑफ गॉड, ट्रू लव ऑफ गॉड, आई एम अनएबल टू एक्सप्रेस एनी सेंटेंस, नॉट इवन ए सिंगल सेंटेंस टू एलेबोरेट सच ग्रेट लाइन्स स्टीप्ड इन रियल लव ऑफ गॉड। इश्क की मस्ती से है पैकरे गुलता बनाक, इश्क है सहबाए खाम, इश्क है कासुल कराम। तो इश्क की डेफिनेशन जो है इकबाल के यहाँ इंतहाई मुख्तलिफ है। ट्रू हम इसको स्पिरिचुअल लव भी नहीं कह सकते, लफ्ज़ थोड़े पड़ जाते हैं, लफ्ज़ बल्कि ख़त्म हो जाते हैं। इकबाल पता नहीं इसको कैसे एक्सप्रेस कर जाते हैं। इश्क की मस्ती से है पैकरे गुल ताबनाक, अगर आप फूल के जिस्म की बनावट पर गौर करें कि इसमें ये इतनी खूबसूरतियाँ ताबनाकियाँ कहाँ से आती हैं, तो आपको पता चले कि ये भी किसी के इश्क में मस्त होकर इसमें जो है वो ये ताबनाकी, ये रनाई, ये कशश, ये रंगीनी, ये ब्यूटी, ये सब कुछ जो है इश्क की मरहूने मिन्नत है। किसका इश्क? इश्क है सहबाए काम, इश्क है कासुल कराम। ये कच्ची शराब प्योर सहबाए काम, जिसको भी किसी ने छेड़छाड़ ना की हो, इश्क तो एक ऐसी शराब है
जिसके साथ अभी कोई इसको मज़ीद इट इज़ इन इट सेल्फ ए वेरी प्योर वाइन, तो किसी ने अभी इसको मज़ीद जो है वो इसके साथ शरारत ना की हो, तो इश्क है कासुल कराम और ये ख़ुद ही जो है ये कासा है। और कैसा कासा है इश्क जो सबको कुछ ना कुछ घूंट जो है वो भर के देता है। हेलो भाई, इश्क के इस शराब खाने में आए हो तो कोई दो घूंट जो है वो पी लो, और इसमें मैग्नेमिनिटी जो है वो पाई जाती है। खुले दिल के साथ इश्क के शराब खाने में किसी पर पाबंदी नहीं है। अब ये एक मेटाफोरिकल अंदाज़ है शायर का कि वो इस इश्क को समझाने में, पहले देखें पैकरे गुल ताबनाक, कितनी खूबसूरत पोएटिक डिवाइस है, दूसरी तरफ सहबाए काम के ज़रिए से हमें जो है वो समझाने की कोशिश की गई है। तो बस मैं तो इसकी तशरीह में अपने आप को बेबस पा रहा हूँ, आप कोई दो चार जुमले अपने आसान आसान से लिख लीजिएगा। बहरहाल, द फ्लावर लुक्स डैजलिंग ब्यूटीफुल ग्रेसफुल एंड वाट एवर द वर्ड्स यू फाइंड बिकॉज ऑफ द इंटॉक्सिकेशन ऑफ लव। ये झूम रहा है गुल जो है इश्क की मस्ती में। लव इज़ द अनडाइल्यूटेड एंड प्योर वाइन, जस्ट लाइक लव इज़ द वाइन कप ऑफ ए म्यूनिफिशेंट एंड मैग्नेनिमस ड्रिंकर। इकबाल के दो तीन इशार, शराबे कोहन फिर पिला सा किया, वही जाम गर्दश में ला सा किया, मुझे इश्क के पर लगा कर उड़ा, मेरी खाक जुगनू बना कर उड़ा। ये एक दुआया नज़म है, उसमें से हैं, बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं राख का ढेर है। माय डियर स्टूडेंट्स, जस्ट लुक एट द वर्ड्स एंड देयर अरेंजमेंट अगेन। इश्क फकीह हरम, इश्क अमीर जनूद, इश्क है इब्नुल सबील, इसके हजारों मकाम। इफ यू एवेल्युएट द स्टेटस द स्टेशन ऑफ दिस डिवाइन लव, यू विल नॉट बी एबल टू फाइंड ट्रू स्टेटस ऑफ दिस इश्क खुदा इन द यूनिवर्स, एज यू आर नॉट स्टीप्ड इन ट्रू लव ऑफ गॉड इंडीड येट। ओनली दोज आइज आइज ऑफ द हार्ट कैन फील कैन फाइंड आउट कैन डिस्कवर द ट्रू आइडेंटिटी ट्रू स्टेटस ऑफ दिस टाइप ऑफ इश्क खुदा हु आर स्टीप्ड इन दिस काइंड ऑफ लव। सिर्फ ये इश्क के मकाम को कोई आम आदमी एवेल्यूएट नहीं कर सकता, सिर्फ वो लोग इश्क के मकाम हकीकी से वाकफ़ हैं जो खुद इश्क के इस समंदर में गोताज़न हैं। लव इज़ द जूरिस्ट ऑफ द शरीयत, फकीह हरम, लव इज़ द कमांडर ऑफ द आर्मी, अमीर जनूद, इश्क है इब्न सबील, इसके हज़ारों मकाम। लव इज़ द ट्रैवलर बिकॉज ऑफ विच इट पासिस थ्रू थाउजेंड्स ऑफ स्टेजेस, हज़ारों मकाम, कई मंजिलें हैं। अभी जैसे इकबाल कहते हैं, इश्क तेरी इंतहा, इश्क मेरी इंतहा, तू भी अभी ना तमाम, मैं भी अभी ना तमाम, ये हैं इसकी मंजिलें मकाम जिन्हें हम कहते हैं। जैसे ये इसको मज़ीद एक जगह इकबाल ने समझाने के लिए हमें, इस सिद्क़े खलील भी है इश्क, सब्रे हुसैन भी है इश्क, मारकाए वजूद में बदरो हनैन भी है इश्क। और ये ज़रा थोड़ा सा ये इस तरह का शेर है भाई, ये मादरत के साथ डेलिकेट, इसकी वजह से इकबाल पर जो था वो जामा मस्जिद दिल्ली के बाहर एक हमारे उस वक्त के मुतहिदा हिंदुस्तान के उलमा ने फतवाए कुफर लगा दिया था। ये इस तरह की शायरी पर ये ज़रा शेर नाजुक है, अगर हो इश्क तो है कुफर भी मुसलमानी, ना हो तो मर्द मुसलमान भी काफर व जंदीक। तो ये ज़रा इस तरह की बातें जब इकबाल करते थे ना, तो वो हमारे मौलवियों को गुस्सा आता था कि इकबाल पता नहीं किस दुनिया की बातें कर रहे हैं। बहरहाल, इकबाल की दुनिया ज़रा अलग थलग सी दुनिया थी। आपको पता है कि इकबाल के बारे में
बहुत से मुफस्सरीन इकबाल जो हैं ये कहते हैं कि इकबाल जो थे वो आधे से ज़्यादा वली थे, और इश्क़ मुस्तफ़ा की ये हालत थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी सुनते ही, जबकि आप एक तालिब इल्म ही थे, अभी आँखों से आंसू रवा हो जाते थे, आपकी एक आँख का पत्ता है, आपको नज़र वैसे ही कमज़ोर थी, तो कुरान पाक का जब मुताला करते थे तो कुरान पाक के जो सफ़ात होते थे वो आपके आंसुओं में डूब जाते थे, पूरा कुरान पाक गीला हो जाया करता था, तो बेबस होकर जो थे कुरान पाक को बंद कर दिया करते थे और घंटों जो है रोते रहते थे बैठे। तो ये उस ज़माने की बात है जब अभी आप वो 5 साल में अभी यूरोप के दौरे पर जो है वो नहीं गए हैं। यूरोप के दौरे के बाद तो एक ऐसी ज़िंदगी शुरू होती है, एक नया इकबाल जन्म लेता है जो आपको पहले दौर की शायरी में, यानी 5 से पहले वाली जो शायरी है जिसे आप 1905 वाली शायरी कहते हैं, वो शायरी और यूरोप के दौरे के बाद की जो शायरी है जब आप पढ़ने के लिए बाहर तशरीफ़ ले गए हैं, वहाँ जो है वो एक इश्क की इंतहाओं को कहीं डिस्कवर करने में कामयाब हो गए हैं। पता नहीं क्या वहाँ से इम्पीटस मिला है जिसने इकबाल को जो है इस इश्क की जो है वो शक्लें दिखा दी हैं कि वो इश्क को इस हद तक ले गए हैं कि अगर ये मौजूद हो तो है कुफ्र भी मुसलमानी। तो काफ़र भी अगर इश्क की इस मंजिल को अचीव कर लेता है, लव ऑफ गॉड में डूब जाता है, तो फिर उसका कुफ्र कुफ्र नहीं रहता, वो मुसलमान नहीं। ये जो ज़बानी किस्म की हम कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाते हैं, अमली तौर पर कुछ नहीं करते हैं, उससे बहरहाल अच्छा है। क्यों भाई, अमल इकबाल के हाँ इश्क जो है वो अमल का नाम है, और गोया उनका इश्क जो है वो अमली इश्क है, कि आप ये नहीं है कि आप बेअमल होकर बैठे रहें और बस आई लव माय गॉड करते रहें, तस्बीह घुमाते रहें जिसे कहते हैं। नो, इकबाल इज़ ए प्रैक्टिकल मैन, ही बिलीव्स इन प्रैक्टिकल शेप्स ऑफ लव। नाउ कंक्लूडिंग हिज सेकंड स्टैंजा एंड एंटरिंग इनटू द मेन पोएम, इकबाल जस्ट रीडिफाइंस कंक्लूडिंग कमेंट्स ऑन इश्क, इश्क हकीकी, इश्क के मज़राब से नगमाए तारे हयात, इश्क से नूरे हयात, इश्क से नारे हयात। इतना मुश्किल शेर नहीं है बेटे, आसान है टू एप्रीहेंड ऑन द सरफेस। इश्क मज़राब से नगमाए तारे हयात, इश्क एक ऐसा साज है कि अगर इसके तार को छेड़ा जाए तो उससे ज़िंदगी के नगमे जो हैं वो सुर जो हैं वो निकलते हैं। इश्क से नूरे हयात, इश्क से नारे हयात, तो ये इश्क की, इश्क दर हकीकत वो फायर ऑफ लाइफ भी है और रोशनी भी है। इश्क गोया सब कुछ है, इश्क जो है वो ज़िंदगी की बुनियाद है, इश्क जो है वो सारे नगमे सारे गीत मोहब्बत के इस कायनात के वो सब इश्क के तरन्नम से कायम हैं। द लाइफ लाइन स्ट्रीम्स आउट ऑफ द प्लेक्ट्रम ऑफ लव, दैट इज़ द इंस्ट्रूमेंट ऑफ लव। The radiance of life is due to love. The fire of life is just because of love. Somewhere, Iqbal, जिन्हें मैं ढूंढता था आसमानों में ज़मीनों में, वो निकले मेरे जुल्मत खानाए दिल के मकीनों में, माना के तेरी दीद के काबल नहीं हूँ मैं, तू मेरा शौक देख मेरा इंतज़ार देख। तो इश्क जो है, इश्क खुदा, इश्क हकीकी, उसको इकबाल ने इस पूरे स्टैंजे में एक ड्राइविंग फोर्स के तौर पर पेश किया है, जिसे मौत नहीं आएगी, न मौत आती है न आनी है, इमॉर्टल है, फोर्सफुल है, ड्राइविंग फोर्स इन लाइफ है। तो कायनात के अंदर सबसे ताकतवर जो फोर्स है इकबाल के बकौल वो इश्क इलाही है, और ये इश्क इलाही जो है ये मर्द मोमन का तुर्रा इम्तियाज़ है।
और जब एक मर्द मोमन इस इश्क की लड़ी को थाम लेता है तो फिर उसके हाथ से जो है बड़े बड़े जो कारनामे अंजाम पाते हैं वो जो है एवरलास्टिंग होते हैं। इस जुमले पर हम आज की बात का इख्तिताम करेंगे, क्यों इसी जुमले से आगे जो है इकबाल अपने अगले तसव्वुर को आगे बढ़ाएंगे। थैंक यू वेरी मच एवरीबॉडी फॉर पार्टिसिपेटिंग इन दिस डिस्कशन ऑफ टुडे। सी यू इन द नेक्स्ट सेशन। टिल देन इट इज़ अल्लाह हाफिज एंड गुड बाय फ्रॉम माई साइड।